आप लोग लाइक करना, और जो लोग न्यू हो वो लोग मेरे चैनल सब्सक्राइब जरूर करना। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, अगर आपको और प्रोफाइल देखनी है तो गूगल पर जाकर मोबाइल ACC.in लिखिएगा और इस पर जाकर आप और प्रोफाइल देख सकते हो। और दोस्तों, साथ में मैडम ने यहाँ पर इस वीडियो में नया मोबाइल जीतने का एक उपहार निकाला है। चलिए दोस्तों, वीडियो को पूरा देख लें। जो व्यक्ति वीडियो को पूरा देखेगा उसी को काम। दोस्तों, पूरी वीडियो देखना। दोस्तों, इस यहाँ से आप गूगल पर जाकर इसे खोल सकते हैं। जान लीजिए इसमें सैलरी कितनी आपको मिलने वाली है। दोस्तों, ये बहुत अच्छा काम है। इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है, घर की साफ सफाई, थोड़ा 2 टाइम का खाना बनाना होगा दोस्तों, और 2 समय की आपको चाय भी दी जाएगी और साथ में कमरा भी दिया जाएगा जिसके अंदर कूलर और AC लगा होगा। ठीक है दोस्तों, ये आपकी चॉइस रहने वाली है। अगर आप कूलर लगवाना चाहते हैं कूलर लगवा लीजिएगा, AC लगवाना चाहते हैं AC लगवा लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, अगर आपके पास ड्रेस भी नहीं है यानी कि कपड़े भी नहीं है, कपड़े भी आपको मैडम के द्वारा ही दिए जाएंगे। दोस्तों, ये स्टाफ की नौकरी है जिसके अंदर टेकर बनकर यहाँ पर रहना होगा। दोस्तों, यहाँ पर गार्ड की, सिक्योरिटी गार्ड, हेल्पर, पैकिंग, सब नौकरियाँ एकदम फ्री दी जाती है। दोस्तों, कोई पैसा आपसे नहीं लिया जाता। याद रखिएगा, इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक इसलिए देखिएगा, ये इम्पोर्टेंट इसलिए है दोस्तों, ये वीडियो आपको इंटरव्यू में काम आने वाली है।